आजकल एक हस्बैंड ढूंढना कितना मुश्किल है। हैंडसम ढूंढते हैं तो उसका दिमाग खाली होता है, तेज दिमाग वाला ढूंढते हैं तो बहुत सीरियस दिखता है, अमीर ढूंढते हैं तो रिस्पेक्ट नहीं करता, मेहनती ढूंढते हैं तो उसके पास वक्त नहीं होता, सीरियस ढूंढते हैं तो बोरिंग होता है, कोई शांत ढूंढते हैं तो अंदर से टूटा हुआ होता है, एक जिम्मेदार आदमी को ढूंढते हैं तो रोमांटिक नहीं होता, पढ़ा लिखा ढूंढते हैं तो हमेशा ही सही होता है, अनपढ़ ढूंढते हैं तो जब उसकी गलती को ठीक करते हैं तो उसको गुस्सा आ जाता है, स्मार्ट ढूंढते हैं तो बहुत झूठ बोलता है। और एक पत्नी ढूंढना कितना आसान है, बस एक खूबसूरत लड़की नहीं, बस एक लड़की होनी चाहिए।